हेलो फ्रेंड्स, हाय, मैं हूं रूपाली। हिचकी क्यों आती है? हिचकी को कैसे रोका जाए? आमतौर पे कई लोगों को हिचकी लग जाती है, लेकिन कभी-कभी हिचकियां लंबे समय तक परेशान करती हैं। कुछ लोगों को तो एक बार हिचकी लग जाने पर वो जल्दी ठीक होने का नाम ही नहीं लेते। एक्चुअली छाती और पेट की मांसपेशियां सिकुड़ने के कारण फेफड़े तेजी से हवा खींचने लगते हैं और सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, जिस कारण हिचकियां शुरू हो जाती हैं। कई बार गर्म खाने के एकदम बाद कुछ ठंडा खा ले, उससे भी हिचकी लग जाती है। हिचकी के दोस्तों कई कारण हो सकते हैं। ज़रूरत से ज़्यादा खाना खाना, ज़्यादा तीखा खाना, जल्दबाजी में खाना खाना, स्मोकिंग करना, तनाव, घबराहट, अति उत्साह होना, हवा के तापमान में अचानक से बदलाव होना। वैसे तो हिचकी कुछ समय बाद अपने आप ठीक हो जाती है, लेकिन ज़्यादा समय तक हिचकी ना रुकने पे आपको तुरंत कुछ करना चाहिए। लगातार ज़्यादा देर तक हिचकी आने पर आप कुछ घरेलू उपाय कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे घरेलू उपाय जिससे आपकी हिचकियाँ फट से बंद हो जाएं। तो नंबर 1, जब हिचकी आए तो अपनी सांसों को कुछ पल के लिए रोक लेना चाहिए। ये बहुत ही पुराना नुस्खा है और इससे हिचकी रोकने में मदद मिलती है। सेकेंड, हिचकी आने पर 1 चम्मच शहद खाना फायदेमंद होता है। अचानक से शरीर को मिलने वाली ये शहद की मिठास नर्व्स को संतुलित कर देती है। थर्ड, जब हिचकी आए और उसी समय कोई आपको हैरान कर देने वाली बात बताए तो इससे भी हिचकी रुक जाती है। फोर्थ, अगर अल्कोहल पीने की वजह से हिचकी आ रही है तो नींबू चबाकर भी हिचकी रोकी जा सकती है। नींबू का 1/4 टुकड़ा काटकर मुंह में डालें, फौरन आपको हिचकी में आराम मिलेगा। फिफ्थ, बताया जाता है कि पीनट बटर खाने से भी हिचकी दूर होती है। जब ये आपके दांतों और जीभ से होते हुए खाने की नली में उतरता है तो सांस लेने की क्रिया भी प्रभावित होती है और हिचकी रुक जाती है। 6, हिचकी आने पर तुरंत 1 गिलास ठंडा पानी पिए। अगर इससे भी हिचकियां नहीं रुकती हैं तो आइस क्यूब मुंह में रखकर धीरे धीरे चूसे। 7, दालचीनी के एक टुकड़े को मुंह में रखकर कुछ देर तक चूसते रहे, हिचकियां बंद हो जाएंगी। 8, एक लहसुन या प्याज के टुकड़े को सूंघने से भी आपको इससे राहत मिलेगी। इसके अलावा हिचकी रोकने के लिए आप गाजर के रस को भी सूंघ सकते हैं। 9, अगर आपको लगातार हिचकी आ रही है तो अपनी जीभ के नीचे शक्कर रख लें। इसके अलावा हिचकी रोकने के लिए आप 1 चम्मच चॉकलेट पाउडर भी खा सकते हैं। इससे हिचकी तुरंत बंद हो जाएगी। तो दोस्तों, ये रहा हिचकी रोकने का भरपूर फायदेमंद उपाय। तो ये घरेलू नुस्खे अपनाकर आप अपनी हिचकी में आराम दिला सकते हैं। तो दोस्तों, ये मेरा वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर लाइक करके बताइए और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ रेड बटन दबाकर मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपको और भी अच्छी नए वीडियो के बारे में बताती रहूँ। बाय बाय, थैंक यू।